ये जो यहाँ छींकते खांसते फिरते हैं ना, कपड़ा यूज किया करो प्लीज, है ना। तुम्हारे अनवांटेड जर्म्स हमको नहीं चाहिए हमारी बॉडी पे। आई एम वेरी सिक। तो दूर बैठना, तुम बीमार हो अगले दिन हम भी बीमार, हमको नहीं होना बीमार यार प्लीज। मेरे मुंह पे छींकेगा फिर आगे, इनको कुछ बोल भी नहीं सकते फिर कि अरे आई एम तो वेरी बीमार। तो क्यों आया तू ऑफिस? सिक लीव पे तो गोवा घूम रहा था, क्योंकि तुमको पता तुम्हारे छींकने के बाद मैं 1 मिनट तक सांस रोक रही हूँ। हैंकी यूज कर लिया करो भाई छींकते हुए, क्या हो जाएगा। पता 15 रुपए का आता है हैंकी, 15 रुपए का।